الحمدللہ منشی الخلق من عدمی ثم الصلاة علی المختار فی القدم امن تذکری جیران بذی سلمی مزجتا دمعا جرا من مقلت بدمی هو الحبیب الذی ترجا شفاعته لکل حول من الاحوال مقتہم یا ربی بالمصطفی بلغ مقاصدنا یا ربی بالمصطفی بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بقار خیش حیرانم اغثنی یا رسول اللہ پریشانم پریشانم اغثنی یا رسول اللہ شہا بے کس نوازی کن طبیبہ چارہ سازی کن مریض درد اسیانم اغثنی یا رسول اللہ غوث اعظم بمن بسر و ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ امام مدد بگرداب بلا افتادہ کشتی غعیفان شکستہ رات پشتی بحق خواجہ عثمان حارون مدد کن یا معین الدین چشتی قادریم نارئے یا غوث اعظم می زنم دمز شیخ احمد رضا خان خطب عالم می زنم شاعر کہتا ہے نہیں معلوم کیا لائے ہیں کیا لایا نہیں کرتے ہم سمجھ رہے ہیں کہ آپ نہیں بولیں گے دو بجے رات بلوانا ہماری قوم کا المیہ بھی یہ ہے کہ ہمیں جہاں بولنا چاہیے ہم نہیں بولا کرتے ابھی یہاں پانچویں چرن یا چھٹے چرن کا الیکشن ہونا یا ہو چکا ہو چکا ہو چکا جبکہ ہماری قوم کا المیہ یہی ہے کہ یہ قوم نیتاؤں کی محفلوں میں خوب بولا کرتی کہنے کی وہاں ضرورت نہیں پڑتی یہی قوم ہے بیٹھے بیٹھے کبھی زندہ باد کے نیتاؤں کے نعرے لگایا کرتی ہے کبھی لیڈر کے زندہ باد کے نعرے لگاتی ہے کبھی پارٹی کے زندہ باد کے نعرے لگاتی ہے میں کہتا ہوں مسلمانوں اگر تمہیں زندہ باد کا نعرہ لگانا ہے تو بڑے شوق سے لگاؤ اور کہو کہ ہمارا اسلام زندہ باد ہے ہمارا قرآن زندہ باد ہے ہمارے نبی کی شریعت زندہ باد ہے نبی کی حقیقت زندہ باد ہے نبی کی معرفت زندہ باد ہے ابو بکر کی صداقت زندہ باد ہے عمر کی عدالت زندہ باد ہے عثمان کی سخاوت زندہ باد ہے علی کی شجاعت زندہ باد ہے تکبیر اللہ اکبر اگر تمہیں زندہ باد کا نعرہ لگانا ہے تو بڑے شوق سے لگاؤ اور کہو کہ فاطمہ کی طہارت زندہ باد ہے حسین کی شہادت زندہ باد ہے عسکر کا بچپنا زندہ باد ہے عسکر کا بچپنا زندہ باد ہے عباس کے بازو زندہ باد ہے غوث کی روسیہ زندہ باد ہے خواجہ کی کاشکی زندہ باد ہے نظام الدین کی نظامیہ زندہ باد ہے علاؤالدین کا صبر زندہ باد ہے منور علی شاہ کی نورانیت زندہ باد ہے شہید شہادت کا آستانہ شاعر کہتا ہے نہیں معلوم کیا لائے ہیں کیا لایا نہیں کرتے نہیں معلوم کیا لائے ہیں کیا لایا نہیں کرتے مگر جبریل بھی خالی کبھی آیا نہیں کرتے مگر جبریل بھی خالی کبھی آیا نہیں کرتے نہیں معلوم کیا لائے ہیں سبحان اللہ انس بھائی نے بتا دیا کہ منڈوا کی سرزمین پر تقریر کرنے والوں کو بھی نظرانہ ملتا ہے ماشاءاللہ
मगर जिब्रील का मगर जिब्रील भी खाली कभी आया नहीं करते और मोहम्मद प्यार है तुमसे। सुभान अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहम्मद प्यार है तुमसे, बुलाया इसलिए तुमको, वगरना हम नबी कोई भी बुलवाया नहीं करते। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मोहम्मद प्यार है तुमसे, बुलाया इसलिए तुमको, वगरना हम नबी कोई भी बुलवाया नहीं करते। और मोहम्मद मुस्तफा के बाग के सब फूल ऐसे हैं। सुभान अल्लाह। मोहम्मद मुस्तफा के बाग के सब फूल ऐसे हैं जो बिन पानी के तर रहते हैं, मुरझाया नहीं कहीं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मोहम्मद प्यार है तुमसे, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नहीं मालूम क्या लाए हैं क्या लाया नहीं करते, मगर जिब्रील भी खाली कभी आया नहीं करते। जिब्रील कभी खाली आया नहीं करते, कभी जिब्रील आ रहे हैं। अगर मूसा की बारगाह में आ रहे हैं, तौरेत लेकर आ रहे हैं, ईसा की बारगाह में आ रहे हैं, इंजील लेकर आ रहे हैं, ताऊत की बारगाह में आ रहे हैं, ताऊत की बारगाह में आ रहे हैं, सबूर लेकर आ रहे हैं, मुस्तफा की बारगाह में आ रहे हैं, कुराने मजीद सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान। जिब्रील ही एक ऐसे फरिश्ते जो तमाम अंबिया के साथी साथी सुभान तमाम अंबिया के साथी जिनका साथ आदम के साथ रहा है, कभी ज़करिया के साथ रहा है, कभी मूसा के साथ रहा है, कभी ईसा के साथ रहा है, कभी याकूब के साथ रहा है, कभी दानियाल के साथ रहा है। अल्लाह तबारक व तआला ने सिद्दतुल मुंतहा के मकी जिब्रील को यह चला सकता है, जितने भी नबी दुनिया में आए हैं सबके साथ जिब्रील। बेश बेश नहीं मालूम क्या लाए हैं क्या लाया नहीं करते, मगर जिब्रील भी खाली कभी आया नहीं करते। मोहम्मद प्यार है तुमसे, अल्लाह के नबी सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक मर्तबा रब की बारगाह में मारूजा पेश करते, परवरदिगारे आलम मैं तुझे देखना चाहता हूँ, परवरदिगारे आलम मैं तुझे देखना चाहता हूँ। तो अल्लाह ने इरशाद फरमाया, ऐ मूसा पैगंबर तुम मुझे हरगिज नहीं देख सकते, ऐ मूसा तुम मुझे हरगिज नहीं देख सकते। मूसा का असरार बड़ा, कहने लगे परवरदिगारे आलम मैं तुझे देख नहीं सकता तो क्या तुझसे गुफ्तगू भी नहीं कर सकता। तो अल्लाह ने इरशाद फरमाया, ऐ मूसा गुफ्तगू करने की तमन्ना है तो कोहे तूर सुभान गुफ्तगू कर लूंगा, मैं तुम्हें शर्फे हम कलामी का हम तुम्हें शर्फे हम कलामी का वक्त अता फरमा देंगे। सैयदना मूसा पैगंबर अर्ज करते हैं, परवरदिगारे आलम मैं तुझसे गुफ्तगू करना चाहता, तो अल्लाह तबारक व तआला ने जगह बता दी, मगर यही मेराज की 27वीं रात है। अल्लाह के मुकद्दस नबी अपनी चची साज बहन हजरत उम्मे हानी के घर इस तरह इस्तराहत पर चलवा फरमा है। अल्लाह इरशाद फरमाता है, ऐ जिब्रील इस वक्त सिदरा पर बैठने का वक्त नहीं है, जाकर मेरे महबूब से कह दो या रसूल अल्लाह आज की रात अरब आपके दीदार का मुश्ताक है, आप अपना दीदार कराना सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आज की रात आपका रब आपके दीदार का मुश्ताक है, आपका मुश्ताक है, आपको अपना दीदार कराना चाहता है, आपको अपना दीदार कराना चाहता है, आपका दीदार करना चाहता है। यही 27वीं की शब मुकद्दस शब सैयदना जिब्रील सिद्दतुल मुंतहा के मकी सिदरा पर बैठे हुए रब फरमाता है, ऐ जिब्रील जाओ मेरे महबूब के बारगाह में जाओ फरिश्तों की तीन जमात को लेकर। सुभान अल्लाह। हर एक फरिश्तों के साथ 70,000 फरिश्तों की जमात होगी। सुभान अल्लाह। जिब्रील तुम जाओगे मेरे महबूब की बारगाह में, मेरे महबूब की बारगाह में तुम्हारे साथ 70,000 फरिश्तों की जमात होगी। सुभान अल्लाह। मिकाइल तुम्हारे साथ 70,000 फरिश्तों की जमात, इसराफिल तुम्हारे साथ 70,000 फरिश्तों की जमात,
जिब्रील 2,10,000 फरिश्तों की जमात को 3 हिस्सों में तकसीम करके मुस्तफा की बारगाह में हाजिर हुए। अब अंदाज तो देखो कि मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमेशा रात भर इबादत में मशगूल रहा करते थे, मगर आज की रात अपनी चची सास बहन हजरत उम्मे हानी के घर मुस्तफा आराम फरमा रहे हैं। सुभानल्लाह सुभानल्लाह। हमेशा मुस्तफा रात रात भर इबादत करते, रात रात भर इबादत में मसरूफ रहा करते, यहाँ तक कि अल्लाह तबारक व तआला को आयत नाजिल करनी पड़ी कि महबूब रात रात भर आपकी इबादत करने की वजह से आपके पांव में वर्म आ जाता। सच महबूब थोड़ा आराम कर लिया, मगर आज देखो कि अल्लाह अपने महबूब के नखरे किस अंदाज में। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आज अल्लाह तबारक व तआला अपने महबूब के नखरे किस तरह उठा रहा है। कह रहा जिब्रील जाओ मेरे महबूब की बारगाह में, बेटा बैठ जाओ, बैठ जाओ यार, क्यों डिस्टर्ब कर रहे हो। अल्लाह अपने महबूब के नखरे किस अंदाज में उठा रहा कि जिब्रील जाओ, तुम फरिश्तों की 3 जमात में फरिश्तों की 3 टोली बना दो। इसराइल से कह दो तुम्हारे साथ 70,000, इसराइल से कह दो तुम्हारे साथ 70,000, तुम्हारे साथ 70,000 मेरे महबूब की बारगाह में जाना, दरवाजे पर दस्तक भी ना देना। बहुत अच्छा नुक्ता है, बेसुमान दरवाजे पर दस्तक। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कहते परवरदिगारे आलम तेरे महबूब को लाने की बात तू कर रहा है कि मेरे महबूब से कह दो कि या रसूल अल्लाह आराम मत करो, आज आपका रब आपका दीदार करना चाहता है, आपको अपना दीदार करवाना चाहता है, तो या रसूल ए अल्लाह ये बता दे कि तेरे महबूब को किस शान के साथ आऊंगा, किस अंदाज में लाऊंगा, अगर दरवाजे पर दस्तक ना दिया तो घर में कैसे अंदर जाऊंगा। तो रब ने इरशाद फरमाया कि दस्तक मत देना, हजरत उम्मे हानी के घर की छत को चीर कर मुस्तफा के माथे मारे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बेश बेश उम्मे हानी के घर की छत को चीर कर मुस्तफा की बारगाह में हाजिर हो जाना। अब जिब्रील आए मुस्तफा की बारगाह में, देखा आज मुस्तफा के सोने का अंदाज भी निराला। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मुस्तफा के सोने का अंदाज यूं निराला है कि मुस्तफा का अंदाज ये था कि हमेशा मुस्तफा जाने रहमत सीने तक चादर को रख कर सोया करते थे। आज मुस्तफा जाने रहमत ने सोते वक्त, इस्तराहत के वक्त, आराम के वक्त अपने चेहरे को भी ढक लिया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब जिब्रील मुस्तफा की बारगाह में कहे तो कैसे कहे कि या रसूल अल्लाह चलिए चलिए, या रसूल अल्लाह चलिए चलिए, आपका रब आपके दीदार का मुश्ताक है, आपका मुश्ताक है, आपको दीदार कराना चाहता है। देखा मुस्तफा के सोने का अंदाज, मुस्तफा के सर तक चेहरा ढका हुआ है। जिब्रील रब की बारगाह में मारूजा पेश करते हैं, परवरदिगारे आलम तेरे महबूब ने तो अपने चेहरे को ढांक रखा है, अब इन्हें बेदार कैसे करूं। रब तरीका बता रहा है कि जिब्रील तुम्हारे लब काफूरी है, मुस्तफा के तलवे से मस करो, मुस्तफा बेदार हो जाए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मुस्तफा के तलवे से अपने काफूरी लब को मस करो, मुस्तफा बेदार हो जाएंगे। सुभान अल्लाह। वक्त इतना नहीं है या ऐसा माहौल नहीं है कि आपको तफसील के साथ मैं मिराज का वाकया बताऊं। मैं अपने अंदाज में आपको तक पैगामात पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं। बेश कुछ पैगाम है, कुछ जरूरी पैगाम महफिलें हो, यकीनन होनी भी चाहिए, भाई से खैर बरकत हुआ करती है इस तरह की महफिल। सुभान। मगर महफिल में आने के साथ साथ मुसलमानों हमेशा याद रखा रहा, जज्बात में आकर के बड़े बड़े नारे लगाकर महफिलों से न जाया जाए, बल्कि जिनके नाम की महफिल हुआ करे उनकी तालीमात पर भी अमल किया। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हम लोगों की यहाँ के महफिलों में होता ये है कि हम जज्बात में आकर अकीदत का नजराना पेश कर चले जाया करते हैं, मगर जिंदगियां हमारी
तालीमात से खाली होती है। कहने को तो खाफिजो कारी अनस साहब किबला और नकीबे आजम हिंदुस्तान फिरोज हबीबी साहब किबला हमेशा इस इलाके के इर्द गिर्द रहा करते, इस इलाके की रहनुमाई किया करते। आठ सालों से ये महफिल, जैसा कि इश्तिहार के मुताबिक आठ सालों से ये महफिल हो रही है, आठ सालों की महफिलों कराने के बावजूद हमें इस बात का ढंग और तरीका ना आ सका कि मैं महफिलों में किस तरह बैठना चाहूँ। मुसलमानों, मुस्तफा जाने रहमत के दीवाने हो, मुस्तफा की तालीमात पर अमल करो कि मुस्तफा मिराज में जा रहे हैं। सुभानअल्लाह। अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि जिब्रील मेरे महबूब को मेरे पास लाने से पहले जन्नत में जाना, जन्नत में मेरे महबूब की सवारी के लिए बुराक लेते जाते। अब जिब्रील ने जन्नत में बुराक को तलाशना शुरू किया तो 40,000 बुराक, उसमें फैसला जिब्रील कैसे करे? अल्लाह, जिब्रील फैसला कैसे करे? देखा कि एक कमजोर बुराक किनारे खड़े होकर आंख से आंसू गिरा रहा। जिब्रील ने पूछा कि 40,000 में तेरे ही आंख में आंसू, तेरे ही आंख में आंसू क्यों बुराक? बुराक कहती है कि मैं जानती हूं आज से नहीं, मैं ये आंसू 40,000 साल से बहा रही हूँ। मैं जानती हूँ कि मैं कमजोर हूँ, लागर हूँ। अल्लाह के मुकद्दस नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुझ पर किस अंदाज में सफर करके अपने रब की बारगाह में हाजिर होंगे? जिब्रील ने कहा कि देख सुन, मुस्तफा सारे आलम के लिए रहमत बनाकर दुनिया में भेजे गए, तेरे लिए मुस्तफा की बारगाह की सवारी के लिए मैं तेरा ही इंतजार करता हूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, मैंने तेरा ही इंतजार किया। अब मुस्तफा जाने रहमत की बारगाह में हाजिर हुए। जिब्रील ने कहा, या रसूल अल्लाह, आपका रब आपके दीदार का मुश्ताक है, आपको दीदार कराना चाहता है, आपका दीदार करना चाहता है। मुस्तफा जाने रहमत के तलवे से हजरत जिब्रील ने अपने कापूरी लब को मस किया, मुस्तफा बेदार हो गए। अब मुस्तफा बेदार हुए, जिब्रील से पूछा, जिब्रील कौन? जिब्रील ने ये नहीं कहा अना जिब्रील, मैं जिब्रील, ये नहीं, ये नहीं। जिब्रील ने कहा कि जिब्रील हूँ, इसलिए कि मुस्तफा की बारगाह में अल्लाह उसके रसूल की बारगाह में अना का कोई तसव्वुर ही नहीं है। बेश, बेश, ये तो हमारे और आपके यहाँ की थोड़ी सी दौलत आ जाए, थोड़ी सी अल्लाह के फजल करम से हमें शोहरत मिल जाए, तो अना में इस तरह डूब जाते हैं कि हम दौलत वाले शोहरत याफ्ता इंसान फला आदमी से हम सलाम कैसे कैसे कैसे। हदीसे पाक में आता है, हदीसे पाक में आता है, तकब्बुर घमंड नेकियों को इस तरह से खा जाता है जैसे दीमक लकड़ी को खा जाता है। बेशक सच है। मुसलमानों, जब भी जिक्र मुस्तफा की मंजिल हो, मेरा जन्नत नबी की मंजिल हो, जश्न गोसलो आओ, जश्न गरीब नवाज आओ, इन तमाम तर महाफिल में उन तमाम तर बुजुर्गों की तालीमात को अपनी जिंदगी में उतारने उतारने। बेशक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जिब्रील ने ये नहीं कहा अना जिब्रील, जिब्रील ने कहा जिब्रील या रसूल अल्लाह। अल्लाह के मुकद्दस नबी ने फरमाया कि जिब्रील बताओ कैसे आना हुआ? कभी तुम मेरी बारगाह में आए कुरान की सूरत लेकर, कभी तुम मेरी बारगाह में आए कुरान की आयत लेकर, आज कैसे आना हुआ? या रसूल अल्लाह, आज आपके रब ने आपको अपनी बारगाह में बुलाया है, आज आपके रब ने आपकी खातिर जन्नत को सजवाया, आज आपके रब ने आपकी खातिर जन्नत को सजवाया। जिब्रील मुस्तफा की बारगाह में अर्ज करते हैं, आका आप अपनी तैयारी कर ले। मुस्तफा ने गुस्ल किया, गुस्ल करने के बाद जिब्रील अमीने मुस्तफा जाने रहमत के सर पर अपने हाथ से दस्तार बांध लिए। सुभान, वो दस्तार जो अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया बनने से हजार साल पहले
हजार साल पहले उस दस्तार को फरिश्तों के हाथों से उस अमामे को तैयार करवाया था। फरिश्तों ने पूछा था, हे अल्लाह इस अमामे को तू हम फरिश्तों से क्यों तैयार करवा रहा है? तो अल्लाह ने इरशाद फरमाया था, हे मेरे फरिश्तों सुनो सुनो, दुनिया बनने के बाद मैं आदम को दुनिया में भेजूंगा, शीश को दुनिया में भेजूंगा, जकरिया को दुनिया में भेजूंगा, इब्राहिम को दुनिया में भेजूंगा, इस्माइल को दुनिया में भेजूंगा, सुलेमान को दुनिया में भेजूंगा, दुनिया में भेजूंगा, तमाम नबियों के बाद मैं अपने अपने हबीब को दुनिया में भेजूंगा। जब मेरा हबीब अपनी चचा साथ सहित उम्मे आली के घर इस तरह इस्तराहत आराम फरमा होगा, तो मैं उसे मेराज में बुलाऊंगा। जिस वक्त मैं मेराज में बुलाऊंगा उस वक्त जिब्रील के हाथों से मुस्तफा के सर पर दस्तार। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। मेराज का मेराज में अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब को यूं ही यक बारगी नहीं बुला लिया, बल्कि मंशा खुदावंदी में ये बात थी कि मुझे अपने महबूब को बुलाना, इसलिए कि अल्लाह के मुकद्दस नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब हजरत जिब्रील के साथ बैठ जाओ यार, कहे परेशान कर रहे हो, दो बजे रात को तकरीर होती नहीं है, मैं बहुत कोशिश करके करने की कोशिश कर रहा हूँ, यकीन जानिए। हजरत जिब्रील जब सिदरा पर पहुंचे मुस्तफा जाने रहमत के साथ, पहले आसमान को पार किया, दूसरे आसमान को पार किया, तीसरे आसमान, चौथे आसमान को पार करते करते मुस्तफा जब सिदरा पर पहुंचे, सिदरा पर जिब्रील से पूछा, ऐ जिब्रील ये मकाम किसका है, ऐ जिब्रील ये कौन सी जगह है? जिब्रील ने अर्ज किया, आका ये सिदरा है, यहाँ पर मैं रहा करता हूँ। तो मुस्तफा जाने रहमत ने सिदरा पर दो कुर्सी देखी, कहा जिब्रील ये बताओ यहाँ तुम्हारे अलावा और कोई भी करता है? तो जिब्रील ने अर्ज किया था, आका नहीं नहीं, जब से मुझे बनाया गया है, जब से अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे पैदा किया है, मुझे पैदा करने के बाद जब से मुझे सिदरा का मकाम मिला है, सिदरा पर मैं हमेशा से दो कुर्सी देखते आ रहा हूँ। तो मैंने एक मर्तबा रब से पूछा था, परवरदिगारे आलम रहने के लिए मेरे एक कुर्सी का इंतजाम होना चाहिए, मगर जब से तूने मुझे पैदा किया है सिदरा पर मैं दो कुर्सी देखता हूँ। तो अल्लाह ने इरशाद फरमाया था, हम अपने महबूब को मेराज में बुलाएंगे, मेरा महबूब मेरा हबीब पहले आसमान की मंजिलों को तय करके सातवां आसमान की मंजिलों को तय करने के बाद जब सिदरा पर आएगा, एक कुर्सी तेरे लिए होगी, एक मेरे हबीब के। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अजमत सरकार, अजमत मुस्तफा, नारे तकबीर, नारे रिसालत। अल्लाह तबारक व तआला ने यूं ही नहीं कि मुस्तफा बिस्तर इस्तराहत पर अपनी चची जात बहन हजरत उम्मे हानी मौला अली की बहन के घर इस तरह इस्तराहत पर आराम फरमाओ, तो अल्लाह ने कह दिया जाओ जिब्रील जा मेरे महबूब को लेकर आओ। बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने नस्ल इंसानी के बाप हजरत आदम अलैहिस्सलाम को भी पैदा नहीं किया था, जमीन को भी नहीं बनाया था, आसमान को भी नहीं बनाया था, चांद को चांदनी भी नहीं अता की थी, सूरज को रोशनी भी नहीं अता की थी, आदम को आदमियत भी नहीं दी थी, नूह को नजाकत भी नहीं दी थी, सुलेमान को ताकत भी नहीं दी थी, इब्राहिम को खुल्लत भी नहीं दी थी, यूसुफ को हुस्न भी नहीं दिया था। तब से अल्लाह तबारक व तआला कुदरत खुदावंदी के मंशे में ये बात थी कि मुझे अपने महबूब को अपनी बारी में बुलाना है, जन्नत की सैर कराना है। तमाम तर वाकयात को मेरे महबूब को मुलाहिजा है, अल्लाह तबारक व तआला कुदरत खुदावंदी के मंशे में ये बात थी। जिब्रील ने मुस्तफा जाने रहमत का अपने हाथ से अमामा शरीफ बांधा। अमामा शरीफ बांधने के बाद मुस्तफा ने पूछा, जिब्रील ये अमामा कैसा, कहां से तुम लाए? कहा, आका दुनिया बनने से पहले अल्लाह तबारक व तआला ने हजार साल पहले
फरिश्तों से ये अमामा तैयार करवाया था इसकी खातिर कि मेरा महबूब मेरी बारगाह में आएगा तो सिद्दतुल मुंतहा का मकी, अंबिया का तमाम तर अंबिया का सहाबी जिब्रील मुस्तफा जाने रहमत के सर पर अमामा शरीफ बांधा। सुभान अल्लाह। जिब्रील ने अमामा शरीफ बांधा, मुस्तफा जाने रहमत को लेकर चले, मुस्तफा को लेकर, मुस्तफा को लेकर मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्ल फरमाया, जिब्रील ने अमामा बांधा, मुस्तफा ने हजरत उम्मे हानी के घर दो रकात नमाज अदा की। नमाज अदा करने के बाद हजरत जिब्रील अमी मुस्तफा को लेकर मस्जिद अक्सा पहुंचे। मस्जिद अक्सा जब पहुंचे देखा कि मुस्तफा जाने रहमत के इस्तकबाल के लिए तमाम तर अंबिया वहां पहले से मौजूद सबने मुस्तफा जाने रहमत की बारगाह में सलाम पेश किया। मुस्तफा ने सबके सलाम को कबूल फरमाया, सबका जवाब इनायत फरमाया। अब जिब्रील अमी, जिब्रील अमी ने मुस्तफा जाने रहमत को इमामत का, मुस्तफा जाने रहमत के बाजू को पकड़ा का, या रसूल अल्लाह इन तमाम तर अंबिया में इमामत आपको करनी है। सुभान अल्लाह। आप इमामत फरमाए, मुस्तफा जाने रहमत ने तमाम अंबिया की इमामत फरमाई। इमामत फरमाने के बाद मुस्तफा जाने रहमत ने मस्जिद अक्सा में इमामत फरमाई, वो मस्जिद अक्सा जिसके बारे में हदीस पाक में आता है कि जिसने मस्जिद अक्सा में एक वक्त की नमाज अदा की, अल्लाह तबारक व तआला उसे 25,000 नमाजों का सवाब अता फरमाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला हमें दौलत अता फरमाए तो हमें और आपको चाहिए कि हम अपने दिलों में ये तमन्ना पैदा करें कि मुकद्दस मकामात की हाजरी का जज्बा हम अपने दिलों में रखें। जिसने मस्जिद अक्सा में एक वक्त की नमाज, एक नमाज अदा की, अल्लाह तबारक व तआला उसे कल बरोजे कयामत 25,000 नमाजों का सवाब अता फरमाएगा। सुभान। और हदीसे पाक में आता है कि जिसने मस्जिद अक्सा में 5 वक्त की नमाज अता फरमाई, अदा की, अल्लाह तबारक व तआला कल बरोजे कयामत उन्हें वो मकाम अता फरमाएगा कि कयामत के दिन जिसने 5 वक्त की नमाज मस्जिद अक्सा में अदा की और उन तमाम लोगों पर अंबियाए किराम की कयामत के दिन तवज्जो ज्यादा होता होता हो। सुभान अल्लाह। वो मस्जिद अक्सा, मुस्तफा ने नमाज अदा करने के बाद, तमाम अंबिया ने नमाज अदा करने के बाद मुस्तफा की बारगाह में जिब्रील अर्ज करते, आका अब सफरे मेराज की तरफ चलिए। सफरे मेराज की तरफ मुस्तफा चल रहे हैं, तमाम अंबिया ने खुतबा दिया, आदम ने कहा रब का शुक्र अदा किया, इब्राहिम ने रब का शुक्र अदा किया, इस्माइल ने सर का शुक्र अदा किया, सुलेमान ने रब का शुक्र अदा किया। तमाम अंबिया ने जब शुक्र अदा कर लिया तो मुस्तफा अब सफरे मेराज की तरफ जा रहे हैं, सफरे मेराज की तरफ जा रहे हैं। मुस्तफा जाने रहमत ने बुराक पर कदम रखना चाहा है, मुस्तफा जाने रहमत ने बुराक पर कदम रखना चाहा, वो कदम जिससे पत्थर, एक पत्थर मस्जिद अक्सा शरीफ का, मस्जिद अक्सा का वो पत्थर जो मुस्तफा के कदम से लग चुका था, मुस्तफा अपने कदम को बुराक पर रखने वाले थे, वो पत्थर भी मुस्तफा के पीछे पीछे हवा में परवाज करता हुआ नजर आया। परवाज करता हुआ नजर आया। मुस्तफा ने फरमाया सखरा सखरा, ठहर जा, मुसखर हो जा। वो पत्थर रुक गया, वो पत्थर रुका और हवा में परवाज करते करते वो पत्थर रुका। जिस तरह वो पत्थर मुस्तफा ने फरमाया था मुसक्खर हो जा, ठहर जा, रुक जा, वो पत्थर 1400 साल के बाद भी जिस जगह मुस्तफा ने जिस अंदाज में फरमाया था, आज भी वो पत्थर हवा ही में रुका रुका। अब यहाँ तक कि मुस्तफा सफरे मेराज की तरफ गए, पहले आसमान को पार किया, दूसरे आसमान, तीसरे आसमान, चौथे आसमान, पांचवें आसमान, छठे आसमान, छठे आसमान पर मुस्तफा जाने रहमत की मुलाकात हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से। सुभान अल्लाह। जिब्रील ने आसमान पर दस्तक दिया, पूछा कौन? कहा मैं जिब्रील। कहा तुम्हारे साथ कौन है? कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहा कि इन्हें बुलाया गया? कहा हाँ हाँ, आज इन्हीं की खातिर तो जमीन और आसमान और जन्नत को सवारा गया।
जिब्रील ने कहा पांचवें आसमान पर या रसूल अल्लाह इस बुजुर्ग से आप सलाम कीजिए। मुस्तफा ने सलाम किया मूसा अलैहिस्सलाम से, मूसा अलैहिस्सलाम ने सलाम का जवाब दिया, नबी का इस्तकबाल किया, देखा मुस्तफा जाने रहमत ने कि मुस्तफा जाने रहमत ने देखा कि मूसा अलैहिस्सलाम की आंख में आंसू हैं। मुस्तफा के ने देखा कि मूसा की आंख में आंसू। मुस्तफा जाने रहमत ने पूछा कि ऐ मूसा आज तुम्हारी आंख में आंसू क्यों हैं? ये तमाम तर जरूरी पैगामात अपनी जिंदगी में उतारने की कोशिश करो कि सिर्फ महफिल में आकर चले जाना ये बड़ी बात नहीं है, महफिल में चंद मिनट बैठो, कुछ जरूरी बात अपनी जिंदगी में उतार लो, यही तुम्हारी कामयाबी की जमानत। ये नहीं कि रात भर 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 महफिल सजाओ फिर नमाजों को भी छोड़ते हुए नजर, रात भर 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 मुस्तफा का जिक्र सुनो और साल साल भर कुरान की तिलावत, रात भर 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 मुस्तफा की मेराज का तज़किरा करो, झूठ की आदत अपनी जिंदगी से खत्म ना करो। ऐसी महफिल करना तुम्हें काम नहीं आने वाला, ये महफिल हमारे लिए कामयाबी की जमानत बनेगी कि हम मुस्तफा की मेराज का जिक्र करें, नमाजों की पाबंदी पर नजर आए, मुस्तफा की मेराज का जिक्र करें, कुरान की तिलावत की आदि आदि आदि। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ऐसी महफिल हमें काम करना, कामयाबी उस वक्त मिलेगी जब हम मुस्तफा की मेराज के जिक्र के साथ साथ उनकी तालीमात पर भी अमल करें। अब सुनो, मुस्तफा जाने रहमत ने जिब्रील से पूछा, जिब्रील ये मूसा की आंख में आंसू क्यों है? जिब्रील ने कहा ऐ मूसा पैगंबर आपकी आंख में आंसू क्यों है? मूसा पैगंबर अर्ज करते हैं, मूसा पैगंबर कहते हैं कि ऐ जिब्रील मैं मुस्तफा जाने रहमत अल्लाह के मुकद्दस हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के बारे में सोचकर आंख में आंसू ले आया। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। अब सोचो तो सही, मुस्तफा जाने रहमत से जिब्रील से मूसा पैगंबर कह रहे हैं मुस्तफा की उम्मत का तसव्वुर मेरे ज़हन में आ गया तो आंख में आंसू आ गए। अल्लाह अल्लाह। आखिर कौन सा तसव्वुर आया होगा मूसा पैगंबर के ज़हन से? अल्लाह आखिर कौन सा तसव्वुर आया होगा कि मूसा अलैहिस्सलाम ने हमारे बारे में मुस्तफा की उम्मतियों के बारे में सोचा आंख में आंसू आ गया? जिब्रील से कहने लगे जिब्रील मुस्तफा के उम्मत का तसव्वुर, मुस्तफा के उम्मतियों का तसव्वुर मेरे दिल को खाए जा रहा है, मेरे दिल को खाए जा रहा है, मेरे दिल को खाए जा रहा है। तो जिब्रील ने कहा कि ऐ मूसा पैगंबर आप तो अल्लाह के कलीम हैं, आपको अल्लाह तबारक व तआला ने इतना मकाम अता फरमाया, इतनी बड़ी बुलंदी अता फरमाई कि आपने रब के दीदार की मना की है तो रब ने इसकी खातिर मना कर दिया था कि मूसा पैगंबर मैं तुम्हें दिखाने की तो ताब रखता हूँ मगर तुम्हारी आंखों में वो ताकत नहीं है कि तुम मेरी तजल्ली का मुशाहिदा कर सको, मगर आपका असरार बढ़ा था तो आपके रब ने आपको कोहे तूर पर बुला लिया था। आपको सोचना चाहिए तो अपनी उम्मत के बारे में सोचना चाहिए, आपको तसव्वुर ख्याल आना चाहिए तो अपनी उम्मत के बारे में आना चाहिए, आपको मुस्तफा की उम्मत का कौन सा ख्याल परेशान करता नजर आ रहा है? तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा था कि ऐ जिब्रील ये मुस्तफा के उम्मती होंगे जो मुस्तफा के फरमान पर अपनी जान को निछावर करते हुए नजर आएंगे। एक मेरे उम्मती थे जब मैं उनके दरमियान अल्लाह का पैगाम लेकर हाजिर हुआ था, जब मैं उनके दरमियान अल्लाह के पैगाम को लेकर हाजिर हुआ था तो यही मेरे उम्मती थे जो मुझसे कह रहे थे ऐ मूसा पैगंबर तू मेरे दरमियान पैगाम को अल्लाह के लाते हो तो ले आओ, मगर अगर कत्ल कारतगिरी की बात आएगी, कहीं लड़ने झगड़ने की बात आएगी तो वो तो तुम्हारी और तुम्हारे रब की लड़ाई हो, तुम्हीं आपस में निपट लेना। अल्लाह हम लड़ाई झगड़े में पड़ने वाले नहीं हैं। अल्लाह कहीं कुर्बानी आएगी तो वो तुम्हारी और तुम्हारे रब की लड़ाई होगी, उसमें हम उस लफ्ज़ में पड़ने वाले नहीं।
मूसा पैगंबर कहते हैं कि जिब्रील मैं इस तसव्वुर के साथ आंख में आंसू ले आया कि ये मुस्तफा के फरमा बरदार उम्मती होंगे जो मुसलमान के फरामीन पर अपनी जिंदगी को कुर्बान करते हुए नजर आएंगे, अपने खानदान को कुर्बान करते नजर आएंगे, अपनी जिंदगी का हर हराया मुस्तफा के नाम पर निछावर। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अपनी जिंदगी का हर सरमाया मुस्तफा के नाम पर कुर्बान करते नजर आए। ऐ मुसलमानों जरा सोचो तो सही कि मूसा पैगंबर सफरे मेराज में मुस्तफा से मुलाकात कर रहे तो कहते या रसूल अल्लाह एक आपकी उम्मत होगी आपके फरामीन पर इस तरह अमल करें, मगर आज हमारा हाल क्या है कि हम मुस्तफा का जिक्र करते हैं हमारी जिंदगियों से मुस्तफा की तालीमात बिल्कुल खाली हुआ करती है। हम मुस्तफा का जिक्र किया करते हैं मुस्तफा की तालीमात से हमारी जिंदगी खाली हुआ करती है। पैगंबर ने कहा था यार अल्लाह आपके हर फरामीन पर आपकी उम्मत अमल करती नजर आएगी। सुभान अल्लाह। हर फरामीन पर आपकी उम्मत अमल करती नजर आएगी, आपकी खातिर कुर्बानी देगी। सुभान। मगर हाल ये है कि कारी अनस साहब किबला ने आपके इस मोहल्ले में मेराजुन नबी की महफिल कायम की, चंद ही लोग जमा इकट्ठा हो पाए और जितने लोग आए आकर के वो रस्मी तौर पर एक रस्म अदायगी के तौर पर आकर चले गए। क्या कहने, वाह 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 वाह। इन तमाम तर महफिल में आप कभी भी आओ रस्म अदायगी के लिए बेशक कि हमारा चेहरा हमारा ईमान देख ले और कह दे हाँ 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 आप तो चंद मिनट के लिए महफिल में आए थे। बेशक मुसलमानों ये यही महफिल हुआ करती है जो तुम्हारी आकबत को संवारने की तुम्हारी आकबत को संवारने का तरीका बताया करती है। ये वही महफिल हुआ करती है जो तुम्हें अपने आप को संवारने का तरीका बताया करती है। ये वही महफिल हुआ करती है जो तुम्हें नमाजों की पाबंदी का दर्स दिया। सच है बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मूसा पैगंबर से मुलाकात पांचवें आसमान पर, छठे आसमान पर अल्लाह के मुकद्दस नबी की मुलाकात सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से हुई। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इब्राहिम अलैहिस्सलाम से हुई। इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा या रसूल अल्लाह मैं आपकी उम्मत को अपनी तरफ से कुछ तोहफा पेश करना चाहता हूं। सुभान आपका ज़हन हाजिर है ना, दोनों हाथों को उठा के कह दो या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह। बात सुन रहे हैं ना आप तवज्जो के साथ, ये मेराज का जो जरूरी पैगाम आप लेकर जाओ अपने घरों को। हजरत इब्राहिम की छठे आसमान पर मुलाकात हुई। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा या रसूल अल्लाह मैं आपकी उम्मत को अपनी तरफ से तोहफा पेश करना चाहता हूँ। मुस्तफा जाने रहमत ने इरशाद फरमाया ऐ इब्राहिम पैगंबर तुम मेरी उम्मत को कौन सा तोहफा पेश करना चाहते हो? तो इब्राहिम पैगंबर ने कहा था या रसूल अल्लाह आप मेरा ये पैगाम आप मेरा ये तोहफा अपनी उम्मत तक पहुँचा दीजिएगा कि आप अपनी उम्मत से कहिएगा कि ये तुम्हारे बाप हजरत इब्राहिम तुम्हारे और हमारे बाप इब्राहिम का दिया हुआ तोहफा है कि तुम अपनी जिंदगी की कसरत ज्यादा किया करो। सुभान लाहौल की कसरत ज्यादा किया करो। आज हमारा हाल आप अपना और अब सबका अपने माशरे का हाल उठा कर देखें तो पता चलेगा कि आज हम जिक्र तो बड़ी शान और शौकत के साथ अल्लाह वालों का किया करते हैं, मुस्तफा जाने रहमत के अकीदत मुस्तफा जाने रहमत के अकीदतमंद होने का दावा किया करते हैं, मगर हमारी जिंदगियां मुस्तफा की तालीमात से खाली हुआ करती है। ये वो मेराज शरीफ का मुकद्दस सफर था जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब अलैहि सलातो व सलाम को की उम्मत को तोहफे के तौर पर 50 वक्त की नमाज अता की थी। तो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुलाकात हुई थी तो मूसा ने हमारे हाल को देखकर कहा था या रसूल अल्लाह आपकी उम्मत इतनी नमाजें नहीं अता कर पाएगी, आप अपने रब की बारगाह में जाइए अपनी उम्मत की खातिर सिफारिश कीजिए और कहिए कि परवरदिगारे आलम मेरी उम्मत इतना बोझ नहीं उठा पाएगी इतनी नमाज नहीं अता कर पाएगी। तो मूसा के कहने पर मुस्तफा गए
एक मरतबा तो ये पांच वक्त की नमाज में तकलीफ हो गई, दूसरी मरतबा मूसा ने भेजा, तीसरी मरतबा यहाँ तक मुस्तफा ने, पांचवा मरतबा अल्लाह की बारगाह में सिफारिश की, परवरदिगारे आलम और तकलीफ फरमाते, पर रब ने इरशाद फरमाया, ए मुस्तफा मेरा फैसला फलाना नहीं करता, तुम्हारी उम्मत अगर पांच वक्त की नमाज अदा करेगी तो मैं 50 वक्त की नमाज। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अजमते शाने मुस्तफा, नारे तकबीर, नारे रिसालत। महबूब मेरा फैसला बदला नहीं करता, आपकी उम्मत अगर पांच वक्त की नमाज अदा करेगी मैं उसे 50 का सवाब अता। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वो नमाज वो अल्लाह तबारक तआला की तमाम तर इबादतों में सबसे अफजल इबादत, जो अल्लाह ने अपने महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मतियों को तोहफे के तौर पर पांच वक्त नमाज तोहफे के तौर पर अता की, आज हम उसे ही पाबंदी से अदा नहीं कर पा रहे। अल्लाह के मुकद्दस नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सातों आसमान को अबूर करते हुए, सिद्दतुल मुंतहा को अबूर करते हुए, जब अल्लाह के मुकद्दस नबी ने जन्नत को मुलाहिजा किया, जन्नत की सैर फरमाई, जन्नत में जन्नत की सैर फरमाई, जहन्नम के अहवाल को मुलाहिजा किया, तो अल्लाह के मुकद्दस नबी ने जहन्नम में देखा कि कुछ लोग ऐसे हैं जिनके सरों पर फरिश्ते हथौड़े चला रहे हैं, हथौड़े इस अंदाज में चल रहे हैं कि फरिश्ते उनके साथ इतनी सख्ती कर रहे हैं कि उनके सरों को हथौड़े से पीटा जा रहा है, यहाँ तक कि सरों को इस अंदाज में पीटा जा रहा है कि हथौड़े से पीटने की वजह से उनका सर कीमे की शक्ल में होता हुआ नजर आ रहा है। अल्लाह के मुकद्दस नबी ने पूछा था, ऐ फरिश्तो, ऐ फरिश्तो ये बताओ कि ये कौन लोग हैं, आखिर इनके साथ इतना सख्त अज़ाब क्यों दिया जा रहा है। तो फरिश्तों ने कहा था, या रसूल अल्लाह, ये वो लोग हैं जो नमाजों को उनके वक्त से हटकर अदा किया करिया करिया, ये वो लोग हैं जो नमाजों की पाबंदी नहीं करेंगे, उनके साथ ऐसा अज़ाब दिया जा रहा है। अल्लाह के मुकद्दस नबी और आगे बढ़े, देखा कि जहन्नम में कुछ औरतें ऐसी हैं जो अपने अपने हाथों के नाखून से अपने सीने को चीर रही हैं, अपने सीनों पर वार कर रही हैं। तो अल्लाह के मुकद्दस नबी ने पूछा था, ऐ फरिश्तों ये बताओ कि आखिर ये कौन लोग जिनके साथ इतना सख्त से सख्त अज़ाब दिया जा रहा है। फरिश्तों ने कहा था, या रसूल अल्लाह, आपकी उम्मत की वो बेटियां हैं जो अपने घरों से अपने आप को सजा सवरा कर बेपर्दा होकर अपने घरों से अपने आप को निकाला कर ला कर ला। अल्लाह के मुकद्दस नबी ने जब देखा था, फरिश्तों ने फरिश्तों को देखा कि उनके सरों पर हथौड़े से उनके सरों को ऊंचा कुचला जा रहा है, तो अल्लाह के मुकद्दस नबी को अपनी उम्मत के ख्याल ने परेशान किया था, तो मुस्तफा जाने रहमत के आंख में आंसू आ गए। अपनी उम्मत के साथ की जाने वाली सख्ती के ख्याल का तसव्वुर मुस्तफा को बेचैन कर रहा था, तो मुस्तफा बेचैन होकर रोने लगे और कहा था, फरिश्तों मेरी उम्मत के वो लोग जो नमाज नहीं अदा करेंगे उनके साथ ऐसा सुलूक किया जाएगा। फरिश्तों ने कहा था, हाँ हाँ या रसूल अल्लाह, जो वक्त पर नमाज अदा नहीं करेंगे, जो वक्त पर नमाज अदा करने के लिए जाए दूसरे वक्त पर नमाज अदा करेंगे, उनके साथ ऐसा सुलूक किया जाएगा। ऐ मुसलमानों जरा सोचो तो सही, हम सालों साल महफिल किया करते हैं, कभी जिक्र गरीब नवाज किया करते हैं, कभी जिक्र गौसे आजम किया करते हैं, कभी जिक्र शहीद शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह किया करते हैं, कभी जिक्र मुनव्वर अली शाह बख्शादी किया करते हैं, कभी जिक्र इमाम अहमद रजा किया करते हैं। इन तमाम बुजुर्गों की जिंदगी उठा कर देखो तो पता चलेगा कि गौसे आजम ने जहां पांव की ठोकर से मुर्दे जिंदा किए हैं, वही गौसे आजम ने बचपन के आलम में अपनी सास उम्र में सदाकत की वो दयानत सदा की वो मिसाल पेश की है कि आगे कैरेक्टर को देखकर 80 से ज्यादा डाकू सच्चे दिल से तायब होते होते। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
80 से ज्यादा मौसी आजम रजी अल्लाह तआला नु की जिंदगी उठा कर सरकारे करीम नवाज की जिंदगी उठा कर पढ़ो कि यही रजब शरीफ का महीना जिसमें हम गरीब नवाज की छठी मनाया करते हैं। गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह जब तबलीग के तीर की खातिर हिंद की सरजमीन पर तशरीफ लाए थे, हिंद की सरजमीन पर तशरीफ लाने के बाद आपको इतना सताया गया, आपको इतना सताया गया, आप पर दाना पानी बंद किया गया। सरकारे करीम नवाज के सवाने निगारों ने, लिखने वालों ने लिखा है कि गरीब नवाज तबलीग के तीर की खातिर जब राह खुदा में तबलीग की खातिर निकला करते थे, आपके पांव की एड़ी तक उखड़ गई थी, आपके पांव की एड़ी तक उखड़ गई थी, मगर सरकारे गरीब नवाज तबलीग से बाज नहीं आए। अल्लाह की बारगाह में इस अंदाज में दुआ करते रहे, ऐ अल्लाह तू मोइनुद्दीन को जिन जिन मुसीबत में जिन जिन आजमाइश में रखकर मोइनुद्दीन को आजमाना चाहता है आजमा ले परवरदिगार आलम, मोइनुद्दीन तेरी हर आजमाइश पर खरा उतरता हुआ हुआ अल्लाह के मुकद्दस नबी के चाहने वालों, मेराज शरीफ का ये बाबरकत महीना और साथ ही साथ ये बाबरकत लम्हा में बैठे हुए हो, अल्लाह के मुकद्दस नबी ने जहन्नम में बहुत सारी चीजों को देखा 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 मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हर वक्त अपनी उम्मत की फिक्र सताया किया करती थी, सताया करती थी तो मुस्तफा अपनी उम्मत की फिक्र में आंसू को बहाया करते थे। अल्लाह के मुकद्दस नबी के चाहने वालों, अगर तुम भी मेराज शरीफ पर आज हाजिर हो, मुस्तफा का जिक्र सुन रहे हो तो मुस्तफा की तालीमात पर अमल करते हुए नजर आओ। जब मुजम्मा जाने रहमत नमाज का वक्त हुआ करता था तो मुस्तफा जाने रहमत हजरत बिलाल हबशी से फरमाया करते थे, ऐ बिलाल चलो चलो आजान कहो और मेरे दिलों को ठंडक पहुंचाओ, ऐ बिलाल चलो आजान कहो मेरे दिल को ठंडक पहुंचाओ। मगर आज मुस्तफा का चाहने वाला जो मुस्तफा की अकीदत में जिसने मेरा जो नबी की महफिल सजाई रात के 4 बजे तक महफिल सजा करके फजर की नमाज के वक्त तक अपने वक्त को जाया कर देगा, उसे ये तौफीक नहीं होगी कि फजर की नमाज तक अपने वक्त को जाया करने वाला मुसलमान फजर पढ़े बगैर सो जाएगा, मगर ये तौफीक नहीं होगी कि वो मुस्तफा जिन्होंने बुराक पर कदम रखते हुए अपनी उम्मत को याद किया था, वो मुस्तफा जो जिब्रील के साथ चल रहे थे, वो मुस्तफा जब रब से मुलाकात कर रहे थे अपनी उम्मत को ना भूले, वो मुस्तफा का चाहने वाला इस तसव्वुर के सात फजर की नमाज और नमाज़े ज़ुहर नमाज़े असर किसी भी वक्त की नमाज अदा नहीं करता है, मुस्तफा जाने रहमत ने हमें मेराज जैसे मुकद्दस सफर में भी अपनी उम्मत को भूले नहीं, मेराज जैसे मुकद्दस सफर में भी अल्लाह के मुकद्दस नबी भूले नहीं। जिब्रील ने मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मस्जिद अक्सा से तमाम अंबिया की इमामत फरमाने के बाद जब बुराक पर कदम रखना चाहा था, बुराक पर कदम रखना चाहा तो मुस्तफा जाने रहमत की आंख में आंसू, जिब्रील ने पूछा या रसूल अल्लाह खुशी का मकाम है, आपके रब ने आज तक किसी को मेराज में बुलाया नहीं अपने पास, आज तो खुशी का मकाम है, आप रोते क्यों हैं? तो मुस्तफा ने इरशाद फरमाया था, ऐ जिब्रील मुझे मेरी उम्मत याद आ रही है, मुझे मेरी उम्मत का ख्याल आ रहा है। वो नबी है कि जहां भी जाए हर जगह अपनी उम्मत को याद करे। आज उस नबी का चाहने वाला, उस नबी पर अपनी अकीदत का दम भरने वाला उनकी तालीमात से इतना दूर है, इतनी तमाम तर परेशानियां देखने के बावजूद, इतनी तमाम तर आफतों फलियाद के, तमाम तर पहाड़ हाल अपने ऊपर टूटता हुआ देखने के बावजूद आज मुसलमान अपने आप को संभालने को तैयार नहीं। अल्लाह के मुकद्दस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर सहाबा को नसीहत करते हुए इरशाद फरमाया था, ऐ मेरे सहाबियों सुनो, जिस तरह लोहे को जंग लग जाया करता है उसी तरह दिलों को भी जंग लगा करता है।
जिस तरह लोहे को जंग लगता है उसी तरह दिलों को भी जंग लग जाया करता है। हमने ये बात एक कान से सुनी कि मुस्तफा ने मेराज में वो मंजर देखा कि उनकी उम्मत पर उनकी उम्मत पर इस तरह के अजाब मुसल्लत किए जा रहे हैं तो मुस्तफा बेचैन हो गए। हम और आप सुना करते हैं मुस्तफा के परामीन को फिर भी उस पर अमल नहीं किया करते। मुस्तफा जाने रहमत के सहाबा ने सुना या रसूल अल्लाह दिलों को जंग लग जाया करता है। आपने फरमाया लोहे को जंग लगता है लोहे के साथ साथ दिलों को भी जंग लगा करता है। या रसूल अल्लाह लोहे को जंग जब लगाया करता है उसे मांज लिया जाता है तो उसे वो लोहा साफ हो जाया करता है। दिलों को साफ करने का तरीका क्या है? आका दिल किस अंदाज में साफ करे? दिल तक तो किसी का हाथ पहुंचता नहीं कि दिलों पर मंजाई कर ले, दिलों पर सफाई कर ले। तो मुस्तफा ने इरशाद फरमाया था दिलों का जंग उस अंदाज में ठीक होगा कि जब लोग मौत को कसरत से याद करेंगे, कुरान की तिलावत कसरत से करने लगेंगे तो दिलों का जंग साफ साफ। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान दिलों का जंग साफ हो जाए। तुम मौत को कसरत से याद करो। आज हमने आज से साल भर पहले डेढ़ साल पहले ऐसी ऐसी भयानक भयानक मौतें देखी। इतनी हादसात वाली मौतें देखी फिर भी हम अपने आप को बदलने को तैयार नहीं। ऐ मुसलमानों अपने रब को राजी करने की कोशिश करो। अपने रब को राजी करने की कोशिश कि हमारा रब हमसे इतना नाराज है, इतना नाराज है हमारा रब कि दो साल पहले हम अपने रब की बारगाह में जब तक हमारे रब ने हमें छूट दिए रखी थी, जब तक रब तबारक तआला ने हम पर अपनी ढील रस्सी को ढीला रखा था, हम तो खूब इबादत से दूर भागा करते थे। मगर अल्लाह तबारक तआला ने हम पर एक छोटा सा कोरोना की शक्ल में एक अजाब मुसल्लत किया है। हम दो साल पहले मस्जिदों की तरफ जाया करते थे मगर रब की नाराजगी थी। हम मस्जिदों में नमाज अदा करने की कोशिश किया करते थे मगर रब तबारक तआला हमसे इतना नाराज था कि उसने पूरी दुनिया पर अपनी नाराजगी का इजहार फरमाया है। एक छोटा सा अजाब कोरोना की शक्ल में नाजिल किया तो पूरी दुनिया उस छोटे से अजाब के सामने बावली होली होली नजर आई। बेशक बेशक पूरी दुनिया बावली होती हुई नजर आई। अल्लाह के मुकद्दस नबी ने इरशाद फरमाया था दिलों को जंग लग जाता है, दिलों का जंग इस अंदाज में मिटा करता है कि तुम मौत को कसरत से याद करो, कुरान की तिलावत किया करो। मेरे दोस्तों जब दिलों को जंग लग जाता है तो नमाजों की पाबंदी का जज्बा खत्म हो जाता है। जब दिलों को जंग लग जाया करता है तो कुरान की तिलावत में मजा नहीं आया करता है। जब दिलों को जंग लग जाया करता है दीनी महाफिल हमें अच्छी नहीं लगा करती। जब दिलों को जंग लग जाया करता है तो बेहयाइयों के मनाजिर पढ़ जाया करते हैं। जब दिलों को संग लग जाया करता है तो बेदवादी और बर्बादी हमारा मानदर बन जाया करती है। जब दिलों को संग लग जाया करता है हराम हराम की तमीज मिटा दिया करती है। जब दिलों को संग लग जाया करता है तो अल्लाह उसके रसूल की फरमानी में कौम अपने वक्तों को कुर्बान अपने वक्तों को गुजारने लगा करती है। खुदा की कसम अगर आपने रब को राजी करना चाहते हो तो मुस्तफा जाने रहमत के मेराज जैसी मुकद्दस रात में जिस रात में अल्लाह तबारक तआला ने हमें नमाज अपने महबूब के जरिए अता फरमाई आज से हम मुस्तफा जाने रहमत के चाहने वाले हैं तो मुस्तफा की अकीदत का दम भरा करते हैं तो आज तहैया कर ले, आज इरादा कर ले कि आज से इंशा अल्लाह जिस मुकद्दस शब में अल्लाह तबारक तआला ने नमाज जैसी इबादत को तोहफे में अपने महबूब के जरिए हम तक भेजा इंशा अल्लाह हम आज से नमाजों की पाबंदी का जज्बा अपने अंदर पैदा करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। तब जाकर ये महफिल आपके लिए कारगर साबित होगी। तब जाकर आपके लिए ये महफिल कामयाब होगी। वरना आप रात भर मुकर्ररीन को बुलाकर तकरीर करवाते रहो, सनाखानों को बुलाकर सुनते रहो। हम जिंदगी में अकीदत का दम भरा करते हैं और मुस्तफा जाने रहमत की अकीदत के दम के साथ साथ जाहिरी मुस्तफा जाने रहमत की अदाओं को अपनी जिंदगी में नहीं उतार पाते हैं तो बातिनी तौर पर हम शफाअत के किस अंदाज में मुस्तहिक बने फिरते हैं? मुस्तफा जाने रहमत के चाहने वाले हो नमाजों की पाबंदी करो।
मुस्तफा के चाहने वाले हो, कुरान की तिलावत को खूब आम करो। जो कौम कुरान की तिलावत आदि बन जाया करती है, अल्लाह तबारक व तआला उस कौम पर खुशहाली की राहें हमवार कर दिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दो मिनट में एक वाकया सुनाकर मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करूंगा कि आज हम परेशानी में मुब्तला हैं, मुसीबतों में मुब्तला हैं, अल्लाह को याद नहीं कर रहे, कुरान की तिलावत हमसे नहीं हो रही, अल्लाह को हमने इतना नाराज किया, अल्लाह तबारक व तआला को इतना नाराज किया, इतना नाराज किया कि उसने एक छोटा सा अजाब तो हम पर पूरी दुनिया पर मुसल्लत किया। आज पूरी दुनिया की तमाम तर आइटमी ताकत, तमाम तर साइंसी ताकत इस कोरोना जैसे छोटे से अदना अजाब के सामने बावली होती हुई नजर आ रही है। लाख दुनिया दावा करे, रूस अलग दावा करे, मैंने वैक्सीन तैयार कर ली, नहीं नहीं, ये दावा उनका बेबुनियाद है। अमेरिका दावा करे कि मैंने कोरोना की वैक्सीन तैयार कर ली, उसका दावा बेबुनियाद है। हिंदुस्तान दावा करे कि मैंने उसकी वैक्सीन तैयार कर ली, उसका दावा बेबुनियाद है। आज 3 साल का लंबा अरसा गुजर गया, आज भी ऐसी वैक्सीन तैयार नहीं की गई है। आज तक कोरोना के जरिए पूरी दुनिया के अलग अलग मुख्तलिफ मुख्तलिफ हिस्सों से मौतें होती हुई नजर आ रही है। ये बात हम पर आप पर पोशीदा नहीं है। अल्लाह की नाराजगी को अगर कोई चीज ठंडा कर सकती है तो वो हमारे तौबा अस्तगफार की पाबंदी अल्लाह की नाराजगी को दूर कर सकती है। अल्लाह की नाराजगी को अगर कोई चीज दूर कर सकती है तो वो कुरान की तिलावत है। अल्लाह की नाराजगी को अगर कोई चीज दूर कर सकती है वो लाहौल की कसरत है। अल्लाह की नाराजगी को अगर कोई चीज दूर कर सकती है तो वो शरीयत की पाबंदी है। अल्लाह तबारक व तआला उस कौम पर खुशहाली की राहें हमवार कर दिया करता है जो कौम कुरान की तिलावत की पाबंद हुआ करता है। सुभान अल्लाह। हारून रशीद का नाम आपने सुना होगा, बहुत बड़े बादशाह गुजरे। एक अंग्रेज मुअर्रिख लिखता है कि हारून रशीद की हुकूमत इतने लंबे चौड़े खित्ते में थी कि इतने लंबे चौड़े खित्ते में थी कि सूरज निकला भी आपकी हुकूमत में था और डूबता भी आप ही की हुकूमत के खित्ते में था। यानी जिस जानिब से निकला करता था सूरज वहाँ भी आपकी हुकूमत, जिस जानिब डूबा करता था वहाँ तक, इतने लंबे चौड़े हिस्से में हारून रशीद की हुकूमत थी। बादशाह देव नमाज नहीं छोड़ा करते थे, ये बहाना नहीं बनाया करते थे कि हम तो कारोबारी मसरूफियत में, हम तो कारोबारी मसरूफियत में मसरूफ रहते, मौलाना साहब वक्त ही नहीं मिल पाता तो नमाज हम कहाँ से पढ़े। इतना बड़ा वक्त का बादशाह नमाजों को नहीं छोड़ा करता था। अपनी मखलूक से, अपनी रियाया से छुप कर रात भर तहज्जुद की नमाज पढ़ा करता था, रब की बारगाह में गिरिया वसारी किया करता था। आज तो जनाबे वाला हमारे पास एक छोटी दुकान नहीं आ गई, छोटा बिजनेस हमने क्या नहीं पाल लिया, तो दुनिया भर में ये ढिंडोरा पीटते हुए नजर आते हैं कि हमारे पास तो वक्त ही नहीं है, नमाज कैसे पढ़े। यार अल्लाह की बारगाह में क्या तुम जवाब दो, हमारे पास वक्त ही नहीं है तो कुरान कैसे पढ़े, जबकि अल्लाह के मुकद्दस नबी ने फरमाया उत्लुबुल इल्म वलौ काना बिसीन, इल्म दीन हासिल करोगे तो चीन जाना पड़े। उस कौम से क्या भलाई की उम्मीद रखे हम कि जो कौम अपने महल्ले में होने वाली महफिल में चंद मिनट या चंद घंटा ना दे सके वो कौम जाकर चीन तक इल्म हासिल करे। सच हारून रशीद का नाम आपने सुना होगा, इतनी बड़ी खित्ते में आपकी हुकूमत थी कि अगर बादल पानी बरसाने की शक्ल इख्तियार किया करता तो बादल को मुखातब करके हारून रशीद कहा करते थे कि ऐ बादल जिस खित्ते में तू बरसने वाला है सुन ले, उस खित्ते में मोहम्मद अरबी के गुलाम हारून रशीद की हुकूमत वहां भी है। उनकी एक अहलिया थी जिनका नाम मलिका जुबैदा था, उन्होंने 300 बांदिया खरीद रखी थी, 300 बांदिया, और 300 बांदियों में जितने भी बांदियां थी सब हाफिज़े कुरान थी। सुभान अल्लाह, बोलो यार सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। घर में 5 बच्चे हैं, एक को आलिमे दीन तुम नहीं बना सकते, एक को हाफिज़े कुरान नहीं बना सकते, तौफीक ही नहीं। बहुत अच्छा नुक्ता है, सुभान अल्लाह। दुनिया के पीछे हम भागते हुए नजर आ रहे हैं, अगर हाफिज़े कुरान बच्चे को बना देंगे, आलिम दीन बना देंगे, तसव्वुर ये खाया जा रहा है कि बच्चा फिर वही इमामत ही तक अपने आप को महदूद कर लेगा, अपने आप को मदरसे ही तक महदूद कर लेगा। मेरे दोस्तों हालात बहुत
उलट और मुखालिफ हुए नजर आ रहे हैं। बच्चों को अपने इल्मे दीन के साथ साथ इल्मे दुनिया, इल्मे दुनिया के साथ साथ इल्मे दीन भी सिखाने की कोशिश। आज आपने सुना नहीं कि अल्लाह के मुकद्दस नबी की प्यारी बेटी सैयदा फातून जन्नत की कनीज कर्नाटक में रहने वाली एक मुस्कान, जिसके जिसके बाप ने इतनी अच्छी तरबियत की, इतनी अच्छी तरबियत कि चंद लफांग होने पर दीन से अलग होने की, जब दबाव को बढ़ाया उसने कहा कुछ भी हो जाए जान खतरे में रहे मगर फातिमा का दाम है। जान खतरे में रहे मिले चली जाए, असरी तालीम का दामन छूटा होता है असरी तालीम का दामन छूटा है तो छूट जाए, मगर फातिमतुल ज़हरा का दिया हुआ पर्दा हमसे नहीं छूटे, मगर फातिमतुल ज़हरा की दी हुई तालीम से हम चूक नहीं हो सकते। आखिर उस बेटी उस शहजादी के जज्बे में ताकत कहां से पैदा हुई, उसके बाप ने उसकी तरबियत सरकार में की थी, क्या अच्छी तरबियत के नतीजे में अल्लाह ने हजारों लफंगों पर उसे इस तरह मुसल्लत कर दिया, एक मुस्कान ने पर्दा किया है, आज अल्लाह ने उसे पूरी दुनिया में मशहूर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आज हमारी बेटियां मशहूर होने के बहुत सारे हट कंटेंट इख्तियार कर रही है, सच है, कहीं फेसबुक पर आ रही है, कहीं इंस्टाग्राम पर आ रही है, कहीं अपनी रील्स बना रही है, मगर अल्लाह तबारक व तआला मशहूर होने के चक्कर में ये सब काम कर रही है, जो काम शरीयत ने हमें मना किया है, मगर एक एक मतलब चारा की कनीज ने कर्नाटक की सरजमीन पर अपने पर्दे के तहकाम से पूरी दुनिया में इंकलाब पैदा कर। सुभान अल्लाह, बेशक बेशक बेशक, एक अपने किरदार से मुस्कान ने पूरी दुनिया में इंकलाब पैदा किया, बेशक सच है। तो इज्जत दुनिया में उसे ही मिल सकती है जो नबी की शरीयत का प्यार करता है, बेशक। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जो कुरान की तिलावत आती होती उसे ही मिल सकती है, सच है। वरना इस गलतफहमी में मत रहो कि चेहरे से दाढ़ी हटाकर तुम कामयाब हो जाओ, इस गलतफहमी में मत रहो कि पैंट शर्ट ही पहनकर तुम बड़े बिजनेसमैन बन सकते हो, इस गलतफहमी में हर किस्म की हो, खुदा की कसम नमाजों की पाबंदी करने वाले मुसलमान हारून रशीद की जिंदगी उठा कर पढ़ो तो पता चलेगा कि कितने लंबे खिते में आपकी हुकूमत थी, वही हारून रशीद की बीवी मलिका जुबैदा की आप जिंदगी उठा कर पढ़ो, कैसा जज्बा था, 300 कनीज आपने अपने गुलामी में खरीद रखी थी, 300 बांदिया, 300 बांदियों में सबको शर्त लगा दी थी कि जितनी भी बांदियां आएंगी, ऐ मेरी बांदियों सुनो सुनो, ऐ मेरी बांदियों सुनो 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 सुनो, तुम्हारे खाने का जो इंतजाम होगा वही मेरे खाने का इंतजाम होगा, ऐसा नहीं कि मैं बादशाह की बीवी हूं तो मेरे लिए खाने का अलग इंतजाम होगा। ये तालीम कौन दे रहा है, ये शरीयत से इस तालीम का सबब शरीयत से पैदा हो रहा है कि उन्होंने कहा कि जो तुम्हारे पहनने का इंतजाम होगा वही मेरे पहनने का इंतजाम होगा। हारून रशीद की बीवी मलिका जुबैदा से लोगों ने पूछा, मलिका 300 बांदिया हाफिज कुरान खरीदी वजह क्या है, एक इनकलाबी जुमला सुना, सुभान अल्लाह, मलिका जुबैदा ने कहा कि 300 हाफिज़े कुरान बांदियां इसलिए मैंने खरीदी है कि मैं चाहती हूं कि मेरे घर में कोई ऐसा लम्हा ना गुजरे जिस वक्त हमारे घर में कोई ऐसा लम्हा ना गुजरे जिस वक्त हमारे घर में कुरान की तिलावत ना होता हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जिन लम्हों में हमारे घर में कुरान की तिलावत होती हुई नजर आ रही, आज तो खुदा की कसम अपने घरों का माहौल का जायजा ले, अल्लाह तो दिल खून के आंसू होता है कि आज हमारे यहाँ सालों साल इबादत नहीं होती, सालों साल कुरान की तिलावत नहीं होती, कुरान को हमने सिर्फ की जीनत बना रखा है। अल्लाह के मुकद्दस नबी ने एक हदीस पाक में कयामत की
और अपनी उम्मत की बर्बादी की 72 निशानियां बयान फरमाई थी। उनमें से एक निशानी मेरे आका ने बयान फरमाई थी कि एक वक्त मेरी उम्मत पर जिस वक्त ये माहौल आ जाए, ये वक्त आ जाए, समझ लेना कि मेरी उम्मत को परेशानी चारों तरफ से घेर लेगी। आका से पूछा, आका वो वक्त कौन सा होगा, वो खसलत कौन सी होगी? तो आका ने फरमाया था कि जिस वक्त मेरी उम्मत पर वो वक्त आ जाए कि कुरान को सिर्फ ताकों की जीनत बना दिया जाएगा, तो समझ लेना कि परेशानी तुम्हारा मुकद्दर बनने वाली है। अल्लाह, समझ लेना कि परेशानी तुम्हारा मुकद्दर बनने वाली है। मलेका जुबैदा ने 300 बांध दिया अपने हिस्से में, अपने सल्तनत में रखी थी 300 बांधियों में, सब हाफिज़े कुरान रखी थी। किस तसव्वुर के साथ कि घर में कुरान की तिलावत बंद ही ना होने पाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आज बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, खुदा की कसम, हमारे घरों में कुरान सिर्फ उसी वक्त पढ़ा जाता है जब घर में किसी की मैयत हो जाए। कुरान को हमने फिर हम कहते हैं कि जालिम बादशाह हम पर क्यों मुसल्लत किया जाता है, फिर हम कहते हैं कि दुनिया हमें परेशान क्यों कर रही है। अरे दुनिया तुम्हें परेशान इस वजह से कर रही है कि तुमने अपने नबी के बताए हुए रास्ते से अपने आप को अलग कर लिया है, नबी के दामन छोड़ दिया है, फातिमा ज़हरा के रास्ते से अपने आप को अलग कर लिया है, मलिका ज़ुबैदा के रास्ते से अपने आप को अलग कर लिया है। मेरी माँ बहनों, एक आखिरी पैगाम जाते जाते लेती जाती जाती। मलिका ज़ुबैदा कुरान की ऐसी पाबंद, खुद कुरान की तिलावत कर रही है। सुभान अल्लाह। आज तो हमारी बेटियों का, हमारी बहनों का, हमारी माओं का वक्त भी अगर गुजर रहा है तो कहीं फेसबुक पर गुजर रहा है, कहीं व्हाट्सएप पर, कहीं इंस्टाग्राम पर। सिर्फ बात उन्हीं की नहीं करता मैं, नौजवान बच्चों की बात करता हूँ कि हमने अपने वक्त को सिर्फ सोशल मीडिया ही पर वक्त अपना गुजार। जरूरी बात है अनस भाई, हो जाने दीजिए, जो चार मिनट लोग सुन रहे हैं, परेशान ना होइए। अनस अगर बोलिए, माशाल्लाह भाई, सुभान अल्लाह, सुभान नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, उलमाए अहले सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। ये तो 2:30 बजे के बाद तकबीर वैसे भी नहीं होती है, तो कोई सुनी जा रही है, ये मकबूलियत का वक्त है मेरे भाई। जी जी, माशाल्लाह। मलिका ज़ुबैदा का मिसाल हुआ, आपकी एक सहेली ख्वाब में देखा, पूछा कि ऐ मलिका, 300 बांदियां रखी थी, उसका क्या बना? हमारे यहाँ तो कुरान तभी खुलेगा, कहीं अब अल्लाह की तौफीक हो गई तो सिर्फ जुमा को खुल गया, ये नहीं तो रमजान ही में खुलना है। हर घरों का ये हाल है, सच है। कुरान घर में तभी खुलेगा जब रमजान आए। मलिका का जब विसाल हुआ, कहा कि 300 बांदियों का क्या बना, उसका क्या फायदा? मलिका ने कहा, मेरा विसाल हुआ, कब्र में लिटाया गया, घर वाले लिटा कर चले गए, अभी मुनकर नकीर कब्र में नहीं आए थे, मेरे रब की आवाज पहले आ गई। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ऐ मलिका, आवाज क्या थी? मलिका ने कहा कि एक वक्त मैं अपने घर में बैठी हुई थी, कुरोटी का टुकड़ा मैंने तोड़ करके अपने मुंह तक लाया, लाने के बाद अल्लाह के घर से अजान की आवाज आने लगी। सुभान अल्लाह। मैंने उस रोटी के टुकड़े को बर्तन में रखा, बर्तन में रखने के बाद मेरे बाल की सियाही दिख रही थी। अल्लाह, सोशल मीडिया के जरिए अपने जिस्म की नुमाइश करने वालियों, शादी ब्याह की पार्टी के वक्त मौके पर अपने आप को बेपर्दा घुमाने वाली मेरी इस्लाम की मुकद्दस शहजादियों, सुनो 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 सुनो, वो बादशाह की बीवी अल्लाह कहती, बाल की सिहाई गैर महरम नहीं था, घर घर डांस की पार्टियों में नहीं, अपने बाल की सिहाई को छुपाया था, मेरे छोर की पार्टियों में अपने बालों पर नहीं छुपाया था, ताकि मैंने तसव्वुर में बात आई कि बाल की सियाही दिख रही है, तो मैंने ढाक लिया, मैंने डाका भी, फरिश्ते आने वाले नहीं थे, अल्लाह की आवाज पहले आ गई कि मलिका ज़ुबैदा, ये बता, लुकमा तो उठाकर खा लिया था, खाने से खाने के लिए मुंह तक ला लिया था, फिर रखा क्यों? कहा कि परवरदिगारे आलम मस्जिद से मुअज्जिन हय्याला सला की सदा दे रहा था, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर की सदा आ रही थी, मैंने तेरे नाम का एहतराम किया, पर्दे का एहतराम किया, तो रब ने इरशाद फरमाया, ऐ मलिका, जिस वक्त तूने मेरे नाम का एहतराम
उसी वक्त मैंने तेरे मुकद्दर में जन्नत को लिख लिया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जिंदाबाद। ऐ मलीका, जिस वक्त तूने मेरे नाम का इकरार किया था उसी वक्त मैंने तेरे मुकद्दर में जन्नत को लिख दिया था। आज मलीका जुबैदा की जिंदगी उठा कर पढ़ो तो पता चलेगा कि नामे खुदा की तासीम की खातिर खाना रखना। मगर आज हमारा हाल ये है कि आज हमारे घरों में अजान का वक्त होता है, घर में टीवी चल रही है, अजान का वक्त होता है, यूट्यूब पर गाने गाने जा रहे होते हैं, अजान का वक्त होता है, पत्नी का ही क्या नाचे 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 रहे होते हैं, अजान का वक्त होता है, बहुत ज्यादा हुआ, घर के बुजुर्गों ने डांटा डांटा बहुत डांटा, तो ये कह दिया जाता है कि अच्छा ऐसा करो अजान का एहतराम करते हुए चैनल पर टीवी पर म्यूट लगा आवाज को बंद कर। ऐ मेरे इस्लाम की मुकद्दस शहजादियों, ऐ मेरे इस्लाम के मुकद्दस शहजादों, म्यूट लगा कर तुमने अपने आप को अपने कान को तो गुनाहों से बचा लिया, क्या ये बताओ कि तुमने अपनी आंखों को भी गुनाहों से बचाया? अपने गुना अपने आप को गुनाहों से तो नहीं बचा सका। अल्लाह के मुकद्दस नबी ने इस हदीस पाक में 72 निशानियां गिनाई थी, कहा था जिस वक्त मेरी उम्मत पर ये खसलतें जाहिर हो जाए तो समझ लेना मेरी उम्मत परेशानी में मुब्तला हो जाएगी। उसमें मेरे आका ने फरमाया था एक वक्त ऐसा आएगा कि घरों से हर घर से मुसलमान घरों से लोग अपने पार्टियों के मौके पर अपने घरों में रकासाओं को बुलाकर अपने घरों में डांस करवाएंगे। अल्लाह के मुकद्दस नबी ने फरमाया था 72 निशानी बयान मेरे आका ने, 72 निशानी मेरी उम्मत पर जिस वक्त जाहिर हो जाए समझ लेना कि मेरी उम्मत परेशानी में मुब्तला होने वाली है। आका ने फरमाया था लोग अपने घरों में रकासाओं का डांस करवाएंगे। आज शादी ब्याह के मौके पर क्या ये नहीं होता? घरों में कई बर्थडे का मौका है, खुराफात की रस्म, डीजे लगा दिए गए, जनाबे वाला बज रहा है, खूब नाफरमानी हो रही है, अपने आप ने खुद नाफरमानी में अल्लाह की मुब्तला किया, पूरे मोहल्ले का बोझ उठाए फिर आया। शादी का मौका आया, घरों में बाज बाज घरों में अगर आप क्या ना होता हो, अल्लाह करे कि ऐसा माहौल ना हो, बाज बाज घरों में बाज बाज शहरों में, तो मैंने ये देखा कि शादी मियां के मौके पर जो निशानी आका ने बयान फरमाई थी रकासाओं का डांस करवाएंगे, उससे बढ़कर काम हो रहा है कि घर में रत जगे की रात में हिजड़ों का डांस करवाया जा रहा है। सच है, खुदा की कसम मैंने अपनी आंखों से देखा, सच है। एक बाप अपने बेटों को खुश करने की खातिर कहीं डीजे कहीं डिस्को कहीं भांगड़े करवा रहा है, पूछा जाए कि ये सब क्यों करवा रहा है, अल्लाह को नाराज क्यों कर रहा है? बेगैरत बाप बेगैरत माँ ये कहा करती है क्या करूं मौलाना साहब, एक ही तो बेटा है, एक ही बेटे में पूरा शौक निकाल लेगा। अपने हलाल की कमाई कहीं तू हिजड़ों पर खर्च कर रहा है, कई बेहया लड़कियों पर खर्च कर रहा है। अल्लाह के मुकद्दस नबी ने फरमाया था तेरी हलाल की कमाई का एक रुपया अगर तू किसी मैयत को कब्र में उतार रहा हो, मैयत को उतारते उतारते तेरे जेब से एक रुपया हलाल की कमाई का एक रुपया अगर कब्र में गिर जाए, मैयत पर पटरा डाल दिया गया हो, तो भी हुक्म ये है कि हलाल की कमाई का एक रुपया पटरे को हटा कर निकाल लिया जाए। ऐ मुसलमान, तेरे पैसे तेरे हलाल पैसे की कमाई का एक रुपया कितना कीमती है? एक रुपया तेरा कितना कीमती है? तू शादी के मौके पर कहीं डांस कहीं कहीं भांगड़ों के नाम पर 20,000-25,000 रुपया हराम पे कामों में खर्च कर दिया करता है, जबकि अल्लाह के मुकद्दस नबी ने फरमाया कि मेरी उम्मत पर वो वक्त अगर आ जाएगा तो समझ लेना मेरी उम्मत परेशानियों में मुब्तला हो। क्या ये सब खराबियां जाहिर नहीं हो रही है? कुरान को ताकों की जीनत नहीं बनाया गया, रकासाओं का डांस नहीं शुरू हो गया, शादी में ब्याह बर्थडे की पार्टी पर हमारे घरों में खुराफात की रस्में नहीं शुरू हो गई? मुस्तफा की अकीदत का दावा किस अंदाज में किया करते हो? अबे जिस नबी ने अपनी उम्मत की खातिर राह खुदा में इतनी तकलीफें सही कि मुस्तफा के सहाबी ने पूछा था ये बताइए कि आपको इतना सताया जाता है, आप पर इतने सुल्तान के पहाड़ तोड़े जाते हैं, आप इन लोगों के लिए मक्का के इन कुफार के लिए दुआए हलाकत क्यों नहीं फरमाते?
देते तो मुस्तफा ने अपनी प्यारी बेटी फातिमा से मरवाया था। ए मेरे प्यारी बेटी फातिमा सुनो सुनो, अल्लाह ने मुझे सारे आलम के लिए रहमत बना कर भेजा है, मैं इन मक्का वालों के लिए कैसे दुआएं हजार हजार मांगूं। एक मौके पर आका ने फरमाया था कि ए मेरे उम्मतियों सुनो सुनो, राह खुदा में सब नबियों को तकलीफ उठानी पड़ी, सारे नबियों को तकलीफ उठानी पड़ी। मेराज की एक वजह मुफस्सिरीन ये भी बयान फरमाते हैं, अल्लाह के मुकद्दस नबी मक्का के लोगों के दरमियान तबलीग के लिए निकले, लोग आपकी बातों को सुन नहीं रहे। आका ने फरमाया कि सारे नबियों को तकलीफ उठानी पड़ी, मगर राह खुदा में मुझे जितना सताया गया किसी नबी को सताया। मेराज की एक वजह ये भी बयान की जाती है किताबों में कि अल्लाह के मुकद्दस नबी मक्का के लोगों के दरमियान तबलीग कर रहे, एक दिन ऐसा आया कि लोग आपकी बातों को सुनने को तैयार नहीं हुए, मुस्तफा का दिल रंजीदा हो गया, रंजीदा खातिर हुआ तो अल्लाह ने ये, अल्लाह ने फरमाया कि जिब्रील जाओ मेरे महबूब अलैहिस्सलाम की बारगाह में 210,000 फरिश्तों की जमात को लेकर जाओ, मेरे महबूब रंजीदा ना होने पाए जन्नत को सजा दो, मेरे महबूब का तज़किरा आसमानों में करा दो, मेरे महबूब का ज़िक्र ज़िक्रे खैर ज़मीनों में करा दो, मेरा महबूब रंजीदा खातिर ना होने पाए मेरे महबूब की बारगाह में जाओ, कह दो या रसूल अल्लाह आपकी उम्मत आपकी बात नहीं सुनती है तो ना सुने, आका आपकी उम्मत आपकी बात नहीं सुनती है तो ना सुने, आका आज आपका रब आपको अपनी बारगाह में बुलाकर आपके दिल को सुकून पहुंचाना चाहता है, आपके दिल को तसल्ली बख्शवाना चाहता है। चलिए सिदरतुल मुंतहा पर आपकी आमद का टंका बजाया जा रहा है, आसमानों पर आपकी आमद का जिक्र खैर किया जा रहा है। सुभान अल्लाह। ऐ मुसलमानों अपने आप बदलने की कोशिश करो, वो हालात अपने न पैदा करो। खुदा की कसम मैं उस बेटी की नालायक शरीफ को अपने सर का ताज बनाने को तैयार हूँ जो मुस्कान नामी बेटी ने खुदा की कसम कैसा इंकलाब पैदा किया। बेशक बेशक आज फातिमा ज़हरा की कनीज होने का हकीकी हक अदा किया। सुभान एक मुस्कान ने हक अदा किया है, आज पूरी दुनिया से उसके पास ऑफर आ रहा है, तुम अमरीका की नागरिकता चाहते हो और तुम्हारी बहादुरी की हम दाद देते हैं, नागरिकता हम तुम्हें देने को तैयार है, पूरी दुनिया से ऑफर आ रहा है। ए बेटी मुस्कान तूने ज़हरा की कनीज होने का ऐसा हक अदा किया है, पूरी दुनिया की 24 तू हासिल करना चाहती है, तेरे मुल्क में आकर फ्री में हासिल कर। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आज पूरी दुनिया से ऑफर आ रहा है कि नहीं, एक इंकलाब ऐसे ही आशिक रसूल बनकर बनकर दुनिया से, एक आशिक रसूल पड़ोसी मुल्क से गुजरा था मुमताज कादरी कादरी नाम का, जिसने नबी की मोहब्बत में अपनी जिंदगी को दांव पर लगा दिया था, वो मुमताज कादरी जिसने नबी की मोहब्बत में अपनी जिंदगी को कुर्बान किया, आज पूरी दुनिया मुमताज कादरी की दीवानी होती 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 होती। तो अपने आप को नबी का सच्चा आशिक बनाओ, ये मेरा शरीफ की महफिल यकीनन बहुत बाबरकत है। नकीब साहब फिरोज हबीबी साहब ने बहुत अच्छा शेर पढ़ा था, ये सरकारे शहीद रहमतुल्लाह अलैह आस्ताना, इनको अपनी निगाहों में इस आस्ताने को रखकर चार मिसरे समाप्त कर ले, फिर गुफ्तगू खत्म। माशाल्लाह सुभान अल्लाह। शायर कह रहा है कि समझ में ही नहीं आता कि वो क्या क्या बनाता है। सुभान अल्लाह। आपको इस आस्ताने से मोहब्बत है ना। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। किन लोगों को मोहब्बत है तो आगे बताओ। इस आस्ताने को सरकार सैयदी सनदी आकाई मौलाई सैयदना सरकार शहीद बाबा के आस्ताने को ज़हन में रखे और ये शेर समाप्त करे, और इस तसव्वुर के साथ कि उनका उनकी रूहानियत इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, वरना 3 बजे रात को अच्छी अच्छी महफिल बर्खास्त हो जाती है। आप सुन रहे हैं और ये नबी का बहुत बड़ा करम है कि हुजूर ने आखिरी वक्त तक उन्हें बुला रखा। सुभान अल्लाह। वरना इतनी बड़ी मैट बिछा गई है, कितने लोग चले गए आप भी चले जाते, मगर अल्लाह उसके रसूल का करम है आप पर कि मक़सियत के वक्त आप भी बैठे हो, हमारी माँ बहनें भी बड़े अदब के साथ सुन रही है। शायर कहता है समझ में ही नहीं आता कि वो क्या क्या बनाता है। बोलो यार, समझ में ही नहीं आता कि वो क्या क्या बनाता है, दीवाना रेत पर फिरदौस का नक्शा बनाता है। समझ में ही नहीं आता कि वो क्या क्या बनाता है, दीवाना रेत पर फिरदौस का नक्शा बनाता है, मुकद्दर जगमगाना है तो इस आस्ताने पर चले।
मुकद्दर जग जाना हो तो इस आस्ताने पर चले आओ। मेरा शहीद शाह बाबा मिट्टी को भी सोना बनाता। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। शाह बाबा मिट्टी को भी सोना बनाता है। समझ में ही नहीं आता कि वो क्या क्या बनाता है। गुलामों तुम गुलामी का हमेशा हक अदा करना। नमक खाते हो आका का तो आका से वफा करना। जहां में कोई तुझको थामने वाला रहे बाकी मेरे सरकार थामेंगे जरा दिल से सजा करना। नबी का जिक्र करना ही हकीकत में इबादत है। अदा करते रहो तुम ये इबादत मत कसा करना। दुरूद उन पर सलाम उन पर सलाम उन पर दुरूद उन पर यही बस फज्र ज़ोहर असर मगरिब ता इशा करना। यही बस फज्र ज़ोहर बस असर मगरिब ता इशा करना। यही बस फज्र ज़ोहर असर मगरिब ता इशा करना। गुलामों तुम गुलामी का हमेशा हक अदा करना। नमक खाते हो आका का तो से वफा करना। अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह ताला इस थोड़ी देर की हमारी इस जिक्र की महफिल को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। जिन लोगों ने इस महफिल पाक को सजाया उनकी दुनिया और आखिरत दोनों को सजाए। हम सबको सुनने से ज्यादा सबसे पहले मुझे फिर आप सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल ज़म्बि व अतूबु इलैह। हमारी सुबह जिंदा है, हमारी शाम जिंदा है, हमारे दिल की तख्ती पर नबी का नाम जिंदा है। वाखिरु दावाना अनिल الحمد لله رب العالمين السلام عليكم।